तो इसके जो पर्पज है उनमें से जो मेन है वो है नंबर 1, आइडेंटिफाई सोर्सेस ऑफ वेरिएशन। इससे यह पता लगाने में मदद मिलती है कि ओवरऑल प्रोसेस वेरिएशन की तुलना में मेजरमेंट सिस्टम वेरिएशन महत्वपूर्ण है या नहीं। तो जो गेज R&R है उसका पहला पर्पज क्या हो गया, आइडेंटिफाई सोर्सेस ऑफ वेरिएशन। सेकंड है इंप्रूव मेजरमेंट प्रोसेसेस। वेरिएशन के सोर्सेस को समझकर गेज R&R मेजरमेंट सिस्टम की एक्यूरेसी और रिलायबिलिटी में सुधार करने के लिए चेंजेस के इम्प्लीमेंटेशन की अनुमति देता है। तो इस तरह जो मेजरमेंट प्रोसेस है उसमें हम इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। चलिए, थर्ड जो इसका पर्पज है वो है सपोर्ट प्रोसेस इम्प्रूवमेंट। इफेक्टिव प्रोसेस इम्प्रूवमेंट एफर्ट्स के लिए एक्यूरेट और रिलायबल मेजरमेंट महत्वपूर्ण है।